ट्रैक्टर का कोई छोटा मोटा एक्सीडेंट था, पता नहीं क्या था। ते हम निकालने हम मानते हैं, देखते हैं कि क्या बनते होना है, क्या मसला है। ट्राली जरी ना मैं अपने हत्थे नाल बनी वेल्डिंग का काम भी करे ना, ट्राली उन्हें पिछो है वो जोल के तो खेना, अल्लाह खैर करे नुकसान इतना ना थिया हो गए। जोल के देखते हैं क्या मसला है। हाल तो बहुत बुरा है यार। हूँ मैं चेक किते हूँ बस मैं जैक चना पिया वन ते ट्राली तरह जैक दसूँ, ट्राली को ऊंचा करके ट्रैक्टर कर सूँ अंज करे सूँ भला अंज करके भी चेक को सूँ घर जरा असली हो पैसे एक दफा भरे पैसे कितने पहुंचे? हाँ वो लेंदा 2500 पाया था वो बता के देसी सुनी। हाँ केस टीवी ओए अभी अच्छा ना बस फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंच गए हैं। तू इकट्ठे लॉक दे ट्रैक्टर और निकल है बारो और छिक्की में ना घर हालात देख सकते हैं। गाड़ी को करते पे ट्रैक्टर जरा वो आज कंप्लीट करने है सेकंड डे कल वो एक्सेल वगैरह मंगवाए ने एक्सेल आ गया आज। अच्छा फोन वाला वेने पे हम सेट कर रहे हैं एक्सेल मैंने बकरे हैं काम ही कर बाबू भिंदा भी आ काम बोल दिए मैं काम दी थी ना बोला है कि शर्ट को देना नहीं और बनाया जो क्या मिस्त्री में ना चल सही नीचे ले आया
कितना है और छेड़िया थोड़ा सा सही वो कला बंदा आराम ਨਾਲ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੌਲਾ ਖੋਲ ਲੈ सही ਇਹ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਸਮਾਨ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਆਈ ਬੋਲ हाँ हाँ कुछ था मामा जरा था कर रहे हैं तो फाइनली ट्रैक्टर पूरा थी गया अल्हम्दुलिल्लाह मिस्त्री बड़े चंगे हैं सही माने मुसलमान हैं फिट कितने ने चालू थी गई है गाड़ी और गाड़ी चालू है और कोई टेंशन तो है नहीं चिराग मलिक ओके फाइनल है कोई मसला क्या नहीं चलो चैनल सब्सक्राइब करो बेल आइकन पे क्लिक करो बड़े अपडेटेड वीडियोस मिलने इन फ्यूचर शिराज मलिक गाड़ी माशाल्लाह से चालू थी गई है देख सकते हो चला फ्लक है